दोस्तों, इस बच्चे के कुरान करीम की तिलावत करने के अंदाज को देखिए। कितने बेहतरीन अंदाज में ये कुरान करीम की तिलावत कर रहा है। बेशक अल्लाह जिसे चाहे जो अता करता है। अल्लाह ने इस बच्चे को बेहतरीन आवाज़ अता की। ताला हम सबको भी इस अंदाज में कुरान करीम की तिलावत करने की तौफीक अता फरमाए। दोस्तों, इस बच्चे की तिलावत करने का अंदाज कैसा लगा कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना, और इस वीडियो को लाइक शेयर और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना।